नमस्कार दोस्तों, मैं केशव देव माहौर। सीआरपीएफ एएसआई हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल स्टेनो 2023 की जो वैकेंसी निकली थी उसका फरवरी मार्च में इन्होंने एग्जाम करवा दिया था, जिसका वर्तमान में इन्होंने रिजल्ट जारी कर 65,000 बच्चों को पहली लिस्ट में क्वालिफाइड कर दिया है। उन बच्चों का 1 दिसंबर 2023 से लेकर 12 दिसंबर 2023 तक टाइपिंग स्किल टेस्ट होना है। कुछ बच्चों का हो चुका है, कुछ बच्चे रह गए हैं। जिन बच्चों का रह गया है उनके लिए निर्देश हम बताते हैं। पहला कि आप घर पर 48 वर्ड, 50 वर्ड, 58, 60, 65, 70, 75 वर्ड पर मिनट की स्पीड आती होगी, लेकिन वहां आपकी नहीं आएगी, क्योंकि घर पर आप जिस कीबोर्ड से टाइप करते हो वो कीबोर्ड आपको वहां नहीं मिलने वाला। सेकंड निर्देश, आप जिस कीबोर्ड से टाइपिंग सीखे हैं वो कीबोर्ड पर आप जब की प्रेस करते हो थोड़ी पावर लगानी पड़ती है, लेकिन जब आप सीआरपीएफ ग्रुप सेंटर पर पहुंचोगे तो वहां आपको ऐसे कीबोर्ड दिए जाएंगे जिनकी की पर आप प्रेस करो या ना करो, टच होते ही वो काम करना चालू कर देते हैं। थर्ड निर्देश, पैराग्राफ आपको अलग से दे रहे हैं, पीडीएफ आपको निकाल के आपके हाथ में पकड़ा दी जाएगी, वही आपको मैटर टाइप करना है। नंबर 4 निर्देश, कैप्स लॉक बोलते हैं ऑन नहीं होगा, ये नहीं होगा, स्टार्ट नहीं होगा, लेकिन कैप्स लॉक अगर आपका प्रेस रह गया या कैप्स लॉक बटन स्टार्ट दबा रह गया तो आपका पूरा पैराग्राफ खराब हो सकता है। तो आप अपने सिस्टम पर बैठने से पहले ये जरूर देख लें कि हमारा कैप्स लॉक कहीं चालू तो नहीं है। निर्देश नंबर 4, जब आप वहां जाओगे तो आपको हेल्पलेस कर दिया जाएगा कि आपके फेल हो जाएंगे, ये हो जाएंगे, वो हो जाएंगे, और ये ज्यादातर 99% बच्चों को फेल ही कर रहे हैं। निर्देश नंबर 5, 10 मिनट के बाद आपका ऑटो स्क्रीन पर आपका स्कोर बता दिया जाएगा। आप अगर एक अक्षर भी, जैसे आपको लिखना है राम इज ए गुड बॉय, तो आपने लिख दिया RAMM, इसका मतलब ये है आपका एक M एक्स्ट्रा हो गया, तो एक वर्ड गलत। इस एक वर्ड गलत के चक्कर में आपके 10 सही वर्ड भी काट दिए जाएंगे। कुछ बच्चों का ऐसा हो रहा है कि उनकी माइनस में टाइपिंग आ रही है, -29, -30। तो आप करें, ठीक ही करें और ठीक करने की कोशिश करें, क्योंकि वहां ज्यादातर आप कोई भी प्रेस करोगे, प्रेस छोड़ो, टच करने से ही बटन दब रहे हैं, तो ज्यादातर बच्चे फेल ही हो रहे हैं। सीआरपीएफ वालों ने पहली लिस्ट में 65,000 बच्चे क्वालिफाइड किए थे, इनमें से 98% इन्होंने फेल कर दिए। अब इन्होंने 65,000 बच्चों को फिर से सेकंड लिस्ट जारी कर दी है, जिनमें उन बच्चों को फिर बुलाया है। अब उन बच्चों को ये फिर फेल करेंगे, उसके बाद फिर तीसरी लिस्ट भी लगाएंगे। तो मेरे कहने का तात्पर्य यह है कि जब तुम बच्चों को लेना ही नहीं चाह रहे हो तो फिर उनको बुला क्यों रहे हो, उनका इतना भाड़ा पैसा खर्च क्यों करवा रहे हो? मैं सीआरपीएफ महानिदेशक DIG से यही कहना चाहूंगा कि सर, इस प्रक्रिया पर थोड़ा ध्यान दीजिए, और जो बच्चों को कीबोर्ड उपलब्ध कराए जा रहे हैं या तो वो नई कंपनी के दीजिए या वो ऐसी कंडीशन के दीजिए जिससे वो टाइप तो अच्छे से कर पाए। जय हिंद, जय भारत।